आज ब्लैक और वाइट बिल्ली की रेस स्टार्ट हो चुकी है और ये अब काली बिल्ली अब हंस रही है और काली बिल्ली की गाड़ी बहुत ही तेज जा रही है और ये टकराई और ये टकरा ओ ये ले ये गिर गई। इसकी वाइट बिल्ली की गाड़ी गिर गई, उसका वाले उसको तसलियाँ दे रहा है और अब ये शुरू कर रहा है, न्यू प्रोजेक्ट शुरू कर रहा है और ये कुछ ना कुछ करेगा, ये करेगा कुछ लड़का करके दिखाएगा और ये स्टार्ट कर दी, इसने बुगाटी बना दी है, ये देखें बुगाटी और ये अपनी बेटी को दे रहा है और ये तसल्ली, ये देखें कितनी ही खुश है और ये अब दोबारा रेस के लिए चैलेंज दे रही है और ये ब्लैक बिल्ली भी तेज है और अब ये रेस स्टार्ट हो चुकी है और ये देखें और ये देखें काली बिल्ली, ये देखें गाड़ी तो देखें क्या ही मस्त। ओ यार ये तो नहीं छोड़ेगी, ये वाइट बिल्ली जीत गई, ये गई, ये इसकी बिजली देखें और यार ये देख ब्लैक बिल्ली की गाड़ी फूट चुकी है और ये रेस जीत चुकी है, ये देखें अब रेस जीत चुकी है।